हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। देखिए दोस्तों, आज मैं आपको ये दिखाऊंगा। मेरे पास ये साइकिल आया हुआ है। इसका ये पैडल जो है ख़राब हो गया। इसमें हम नया पैडल लगाएंगे। किस तरीके से लगाते हैं, क्या नंबर होता है, ये देखो आपको मैं बताऊंगा। इस पे भी एक नंबर पड़ा होता है, ये देख सकते हैं आप। इसमें इस तरीके से पड़ा है L, और आप देख सकते हैं इसके दूसरे साइज में पड़ा है R। इनसे बताऊंगा कि ये किस तरीके के, किस तरफ के पैडल होते हैं। दोनों चीज़ें बताऊंगा दोस्तों मैं आज, किस तरीके से चेंज करते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते वीडियो। वीडियो अच्छी लगती है लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल घंटी को दबाना ना भूलें दोस्तों। देख सकते हैं आप दोस्तों, इस तरफ देखिए दोस्तों, साफ साफ दिख रहा होगा R लिखा हुआ है। R का मतलब होता है दोस्तों राइट साइड का पैर, उस तरफ का पैडल लगेगा। L का मतलब होता है लेफ़्ट साइड का पैडल, इस तरफ का पैडल लगेगा। आप देख सकते हैं, आपको मैं दिखा भी दूँ। ये देखिए दोस्तों, इस पे L लिखा हुआ है, आप देख पा रहे हैं। इसका मतलब दोस्तों ये है कि ये लेफ़्ट साइड का पैडल है, और ये जो आप देख रहे हैं ये राइट साइड का पैडल है। इस तरीके से इस पे लिखा है, आप देखिए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इसे खोल के, और फिर आपको इसको मैं फिट करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, एक्सल को खोलने से पहले सबसे पहले हमें एक दो हथौड़ी मार के इस पे चोट मारनी पड़ेगी, जिससे जो है अपनी ये एक्सल जगह छोड़ दे, ये इसकी चूड़ी की जो जगह है वो छोड़ दे और ये ढीला हो जाए। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। देखिए मैं आपको किस तरीके से करके दिखाता हूँ। इस तरीके से एक लेंगे ये, और इस पे इस तरीके से चोट मारेंगे दोस्तों। ये आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से, और इसमें ये चाबी लगाएंगे। इस तरीके से लूज कर लेंगे इसे। सूट में जल्दी देख सकते हैं दोस्तों, लेफ़्ट साइड का हमारा ये एक्सल खुल गया है। अब इसमें हम इसका नंबर देख के इसमें लेफ़्ट साइड का ही लगाएंगे। ये नहीं कि आप दूसरा लगाएं, दूसरा नहीं लगेगा किसी तरीके से भी। ये देखिए, ये राइट साइड का है, ये लेफ़्ट साइड का है। तो जो हमारा जिस तरफ से निकला है उसी तरफ से उसे लगाना है। ये देख सकते हैं आप दोस्तों।
देखिए दोस्तों, इसे फुल करना टाइट होता है। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा लग चुका है। इसी तरीके से दूसरी तरफ का भी लगाएंगे। पहले इस पैडल को खोलेंगे। ये जो कि हमारा ये भी ख़राब हो रहा है, ये हो रहा है ख़राब। इसके लिए सबसे पहले इस क्रैंक को और ये क्या हुआ? देखिए दोस्तों, ये काफ़ी टाइट है। इसे हम लोग फिर भी खोलने की कोशिश करेंगे। ये देखिए दोस्तों, अरे ये तेरे खुल जाएगा मुझे। ये देख सकते हैं दोस्तों। अब इसे हम फिट करेंगे। इसको लगा ये देखिए दोस्तों, ये हमारे दोनों पैडल बढ़िया फिट हो गए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। थैंक फॉर वॉचिंग।